इंद्रनील जी, करमवीर जी, सब आइए प्लीज स्टेज पर. एटलीस्ट लेट्स हैव अ शो आवर फेसेस टू द पीपल. अंगद, निकिता, ये तो आप फेमिलियर फेस हैं बॉलीवुड के, आपने देखा होगा कई फिल्मों में. करमवीर चौधरी जी हैं, ये मेरे वन ऑफ द चीफ एडी. निकिता, अर्पित आवर आर्ट डायरेक्टर, प्रोडक्शन डिजाइनर. अभी आप भी आओ. एंड वेयर इज गौरी एंड याद दे आर. Obviously, in this industry, people are busy doing shootings, and also we don't have all the people here. And here we have Mithali coming in. Yeah, good evening. So I think we, out of all the people who worked for this film, there are a few here. I would like to acknowledge each one of them. Sumit, you would like to say a word? Hello, everybody. Good evening. The most important point that I'm going to say about this film is the enthusiasm which Yogesh sir had in making this film. There were times when we were exhausted and tired, but it was his energy which made us feel like, you know, that he is the most youngest person on the set and we are all lagging behind. So the completion of this film is purely on his energy and his enthusiasm. That's what drove us to complete the project in the freezing cold that we were in Shimla in Feb last year. And I think I'll let my work speak and I'll cut my speech here. Yogesh bhai, ek photo lete hain. Media Jyoti Press ke liye ek puri star cast ke sath ek photo lete hain. Aur uske baad fir ji ji ek photo lete hain. Photo lete hain. Yes, aaiye aaiye. Close hoiye. Yes. थैंक यू प्लीज आप लोग आ सकते हैं नीचे. गौरी प्लीज आप रुकिए. जी जी हेलो एवरीवन, थैंक यू फॉर बीइंग हियर. गौरी प्रधान के लिए एक बार जोरदार ताली नीचे. गाइस कम बैक कह सकते हैं आप लोग. उफ कितने दिनों बाद देखा मैंने आपको. थैंक यू. दिस वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस फॉर मी वर्किंग ऑन दिस फिल्म. दिस वाज माय डेब्यू फिल्म. आई हैव नॉट डन अ फिल्म बिफोर. And I came back after a long break. Sumit very rightly said it was all about Yogeshji's enthusiasm. It was a really, really great experience. The whole unit was like a family. Great story, great people, great crow stars. Everything was, everything just worked out really well. So thank you so much again. Gauri, सबसे पहले तो ये बताइए, जितने लोग यहाँ मौजूद हैं, सब लोग जानना चाहते हैं कि कहाँ थी, क्या क्या कर रही हैं आजकल अपनी जिंदगी में, क्या हो रहा है आपकी जिंदगी में? बहुत कुछ कर रही हूँ एक्टिंग के अलावा. देयर लॉट ऑफ अदर थिंग्स आई डू. आई टीच योगा, फेस योगा, प्राणायाम, मेडिटेशन. सो अपार्ट फ्रॉम एक्टिंग देयर लॉट ऑफ अदर थिंग्स आल्सो हैपनिंग. क्या बात है. इस फिल्म में क्या करेक्टर, क्या रोल है आपका, चरित्र क्या है? तो मेरा रोल है, आप जैसे आप लोगों ने देखा, मेरे कैरेक्टर का नाम है वैदेही. It's a mature love story, or because of some reasons, family pressure, I don't end up getting married to the guy I love, and I am not happy being in my marriage, you know, in my married life. And then when the love of my life comes back to me, and the twists and turns that happened in my life, the story is all about that. Yogesh ji, गौरी को साइन करने के लिए देखिए बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि इनका बैकग्राउंड बहुत कमाल करा है, इतना काम किया इन्होंने इंडस्ट्री में, तो क्या रीज़न था इस कैरेक्टर के लिए? इन्होंने ऐसा था कि वन आई नीडेड द कैरेक्टर इज एज्ड 46 एंड एज आई मेंशन शी इज़ द वाइफ ऑफ द DIG, प्रॉब्ली द मोस्ट because the socialite or the hospitable Yogesh lady. You called me. You told me 42 earlier. Now you're saying 46. Yeah, you are 42. Because but you said 42, I said yes earlier. Yeah. Okay. You are 42, but the character was 46. So any case, so मेरे को बहुत लोगों से बात हुई, and including the famous ones in Bollywood. I found that she was the most in terms of looks and personality.
the most gracious lady. And in real life too also, she's a very hospitable and very, very gracious person. Aur mujhe bahut acha laga because inka jo kirdar in terms of personality she was fitting in. And the emotions, she could catch the emotions, bring out a very nuanced performance. Aur ab film inke saath karne ke baad to mujhe ye lagta hai ki shayad कोई और चॉइस थी भी नहीं मेरे पास और ऐसा बोलूंगा तो बुरा लगेगा लेकिन फैक्ट ये है कि आई डिड टॉक टू अ लॉट ऑफ द कंटेम्प्रेरीज जो इनके उम्र की हैं और इस पोजीशन में है लाइफ में जो कर सकती थी लेकिन शी इज प्रूवन बियॉन्ड डाउट दैट शी वाज द बेस्ट चॉइस फॉर मी. क्या बात है, गिव अ बैंड जोरदार ताली होनी चाहिए गाइस, बहुत बढ़िया. और इंद्रनील जी, यू नो हिज कैरेक्टर इज 50, आई डोंट नो व्हाट इज रियल एज इज, बट ही हैज परफॉर्मड very close to 50, but does he look 50? Anybody can say? Nein. So he is because of his appearance and his facial personality, jo inka jaise face ka cut hai, so he looked very scholarly to me because my professor is a very different type of. जैसे मेरे दिन मैंने इनको पहली बार मिला तो यार वो इनको ये कहा वो देवानंद का जो एक छोटा सा गाना था कि जिंदगी का हर चीज को उड़ाता चला गया. तो ही इज अ मैन हु होल्ड्स नो ग्रज, ही इज अ मैन हु होल्ड्स, ही डजंट लुक बैक इन लाइफ, ही इज वेरी जेनरस हार्टेड. सो मेरे जब दिमाग में ये सब चीजें आई थी, इतनी जो तारीफ हो रही है ये सब सही बोल रहे हैं ना, अच्छी बातें कर रहे हैं तो सही है. ओके, सो मैं कुछ कहना चाहूँगा कि जब ये फिल्म पहली बार मुझे ऑफर किया गया, सो मैं कई बार ना मतलब आई गेट सोल्ड ऑन द स्टोरी और आई गेट सोल्ड ऑन द डायरेक्टर्स कन्विक्शन इन द स्टोरी. सो आई थिंक इसमें योगेश जी की जो एक्साइटमेंट है ना कहानी को लेकर, जो उनका पैशन है, जो कन्विक्शन है स्टोरी टेलिंग में, स्टोरी में द बिलीफ इन द स्टोरी इज सो स्ट्रॉन्ग. Right from the time I signed to while the making of the film was, when the film was being made, जैसे कि सुमित भी शायद बोल कर गया है कि योगेश जी की जो मतलब जो conviction है, belief है, जो enthusiasm है, that was a driving force for the entire film. आज भी अगर आप योगेश जी को फिल्म के बारे में कुछ पूछेंगे so he can talk for 2 hours. Even he's from theatre background और cinema शायद he's new to cinema. सो क्या होता था कि कभी सीन के लिए बुलाते थे ना, तो मैं पूछता था कि योगेश जी क्या करना है, एंड योगेश जी वुड स्टार्ट डिस्कसिंग द सीन एंड देन ही वुड गो इनटू द बैकग्राउंड ऑफ द कैरेक्टर्स एंड देन ही वुड गो इनटू द हाउ द कैरेक्टर्स हैव कम इनटू द पिक्चर. योगेश जी सीन के बारे में बोला, सिर्फ सीन, स्टिक टू द सीन. योगेश जी वुड लाइक बी सो एलैबोरेट, दैट्स हिज पैशन, ही वुड वॉन्ट टू टॉक अबाउट इट. सो आई थिंक मुझे सबसे अच्छा वही लगा कि एक आदमी जो एक फिल्म बनाना चाहता है उस कहानी में इतना बिलीव करता है, हाउ रॉन्ग कैन ही गो. Whether the film works, not works, that's not in our hand. But he is passionately directing it, is passionately making it, and our job is only to do justice to whatever he wants to do through us. How he fares as a director will be seen when the film releases. How we have fared as actors will be seen when the film releases. But I can tell you one thing: he's a good producer. He pays on time. ठीक है? I mean, it's very important for actors. We have to call up कि सर मेरा चेक ड्यू है. आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि योगेश जी को कॉल करना पड़ा है. ऑल्दो ही हैज पुट हिज ओन मनी इन मेकिंग दिस फिल्म, ही हैज ट्रीटेड हिज एक्टर्स रियली वेल, ट्रीटेड द एंटायर यूनिट रियली वेल, देयर वाज नथिंग टू कंप्लेन, एंड ही हैज पेड ऑन टाइम. दैट्स अ ब्रिलियंट थिंग अबाउट हिम. सो एनीवन हियर हु गेट्स अप्रोच्ड बाय योगेश जी फॉर हिज नेक्स्ट फिल्म, प्लीज डू इट, यू विल गेट पेड वेरी वेल ऑन टाइम. थैंक यू. Hi everybody, thank you all for coming here. आप लोग यहाँ पे इकट्ठा है एंड इट्स ऑल बिकॉज ऑफ योगेश सर. ही इज पुट इन सो मच एफर्ट एंड सो मच लव इन टू दिस फिल्म एंड आई होप दैट इट वर्क्स एंड ऑल द लव शोज इवेंचुअली. अगेन लाइक एवरी वन एल्स, द फर्स्ट टाइम आई हैड अ चैट विद योगेश सर, आई थॉट कि हाँ ही विल गिव मी अ ब्रीफ अबाउट वॉट ही वॉन्ट्स एंड 10-15 मिनट का कॉन्वर्जेशन होगा एंड इट वेंट ऑन द I think 1.5 hours we were on the phone and talking, and I was just like, he is so excited and I am so excited to come and actually shoot. I was not in Shimla, we shot in Chandigarh because I was playing younger Vaidehi. So I had a small period with the team, but it was amazing and it's memorable and
It'll always stay very close to my heart. So thank you, Yogesh sir, for this opportunity. I will always keep it very close to my heart. Thank you. जितने यहाँ पर मीडिया के लोग हैं, एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए. एक न्यू कॉमर के लिए बहुत जरूरी होता है कि ऐसा प्रोड्यूसर मिले, ऐसा डायरेक्टर मिले. और जितने भी मीडिया मेंबर्स मौजूद हैं, आप लोग कुछ प्रश्न पूछना चाहते हो प्लीज आप जरूर पूछें. प्लीज आई विल बी हैप्पी टू. या जी पूछें. हाय गुड इवनिंग, मयूर हियर फ्रॉम बियॉन्ड बॉलीवुड. योगी जी, ऑब्वियसली आपसे पहले भी थोड़ी मुलाकात हुई और फिर अभी ट्रेलर देखे, गाने देखे. आई थिंक जो ऑब्वियसली जो शुरू में आपके शंकर जी ने भी बात कही, तो वही मुझे पूछना था कि मतलब परिवार वाले अभी संतुष्ट है? आई थिंक सो, बिकॉज आई व्हाटएवर शंकर सेड आई हैव, बिकॉज ही इज सच अ क्लोज एंड इंटीमेट फ्रेंड, आई शेयर एवरी थॉट विद हिम एंड आई टोल्ड हिम कि यस the whole family and relatives and everybody said ki what was nonsense thing you are doing. Aadmi apne umar mein is stage mein aake paisa jama karta hai apni medical care ke liye, bachcho ke liye, iske liye, and you are actually throwing away the legacy of your children. Aur bacche bhi jo hai wo sochte the kya hai is umar mein kyun karna hai ye sab, why you want to do, sell your story, work as a professional director, why do you want to produce it. तो मेरे मन में था कि अगर मैं खुद नहीं करूंगा तो ये होगा नहीं, तो मुझे खुद करना ही पड़ा. लेकिन मुझे आप उन्होंने, मेरी वाइफ ने तो कम से कम 1000 बार फिल्म देखी, बिकॉज एवरी टाइम आई हैव शोन दिस फिल्म टू एनीबॉडी शी इज बीन देयर. और मैं वो फिल्म बिल्कुल नहीं देखती है, वो शी इज नॉट अ फिल्म फैन एट ऑल, शी इज अ ऑर्डिनरी हाउस वाइफ. लेकिन आई एम सेटिस्फाइड दैट मेरे कुछ लोग, आप जैसे भी कोई मदद करेंगे टू इंट्रोड्यूस मी टू द राइट पीपल हु मे बी द बायर्स. बट अभी फिलहाल एक और इंडस्ट्री में चेंज आई है जो विच इज़ अ बिट ऑफ अ सेटबैक फॉर ऑल ऑफ अस यंग इंडिपेंडेंट यंग मतलब इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर्स, कि अब नाउ थिएटर रिलीज मैंडेटरी. पहले थे ओटीटी कंपनीज डायरेक्टली फिल्म ले लेती थी, अब उन्होंने हर कंपनी ने पॉलिसी बना ली है कि द फिल्म शुड हैव बीन रिलीज इन द थिएटर इवन बिफोर दे कंसिडर द फिल्म. सो थिएटर रिलीज हैज़ बिकम इम्पॉर्टेंट. तो अब थिएटर में तो ये है कि बड़ी कास्ट, बड़ा जो भी आप कह रहे थे कि बड़ा बैनर, स्क्रीन लाइन्स, कोई ऐसी कहानी हो जिसमें बहुत बड़ी कहानी हो, रानी लक्ष्मीबाई कहानी हो, बहुत बड़ा कोई स्टार हो, कोई बहुत बड़ा एपिसोड हो, कोई ऐसी चीज़ जिसे पब्लिक रिलेट करती है, एक छोटी सी दिल को छूने वाली जिसे कहते हैं मार्मिक कहानी, उसकी इम्पोर्टेंस अब धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है सिनेमा में. बट हु नोस, अ न्यू ट्रेंड माइट कम. तो मेरे को एक किसी दोस्त ने पिक्चर देखने के बाद बोला, यार तूने तो रजनीगंधा बना दी. तो मेरा मन बड़ा खुश हुआ है? नहीं, बट उस जमाने में क्या आज रजनीगंधा थिएटर में चलेगी क्या? बिकॉज ये तो मेरे को भी बेस्ट कॉम्प्लीमेंट ये लगा कि यस, अगर कोई बोले ये फिल्म उसके जैसी है, उसके जैसी उसकी जैसी कहानी नहीं है, उसके जैसी किरदार भी नहीं है, लेकिन वो जो महक उस फिल्म की थी वो इस फिल्म की है. तो उसने जब मेरे को बोला यार ये तो गंदा बनाई है, तो मेरे को बड़ा खुशी हुई. मैंने कहा बट ही इज ऑल्सो डाउटफुल कि ये बड़े सिनेमा में चलेगी क्या. हु नोस, ऐसे ही ट्रेंड चेंज होते हैं सर. आई हैव सीन ट्रेंड्स चेंजिंग इन एवरी प्रोडक्ट इन एवरी मार्केट. योगेश जी आपके राइट साइड में इधर इस तरफ. वेर आर यू? सॉरी सर. इस फिल्म में हमने 3 गाने सुने, बड़े अच्छे लगे. अच्छा जी सर. ये म्यूजिक डायरेक्टर का सिलेक्शन आपने कैसे किया और कुछ गानों के बारे में आपकी इन्वॉल्वमेंट क्या थी वो भी बताइए, या अनिक बताए तो वो भी चलेगा हमको. म्यूजिक के बारे में ये एक का जो हमारा दूसरा सॉन्ग था वो तो हमारा थीम सॉन्ग है विरह, कि वो आज भी उसके दिल में है कि कहीं भी हूँ, कहा भी कुछ भी हो जिंदगी में, तुम मेरे अंदर मेरे साथ. बट दिस इज अ लोनली थॉट, शी कैन नॉट एक्सप्रेस इट. व्हेन शी इज सप्रेस्ड ऑप्रेस्ड इन हर केज्ड लाइफ विद हर हस्बैंड हूज brutal, who is jise kehte hai, she said in the end na ke what was I was only a trophy wife. Jise hota hai na ki kisi ko bahut sundar biwi hoti hai, to he is more pleased to show his wife as a trophy wife or a sex slave, because she says ki I don't want to be a sex slave and a trophy wife in the end. To wo gaane ki jo uski birah hai aur uski jo andar ki jo emotions hain, to phir kahin se ye idea aaya ki yaar ye is genre mein सबसे अच्छा पोएट कौन है हिंदुस्तान का, या कोई तो मेरा जो एक
एसोसिएट डायरेक्टर थे हमारे साथ में सुभद्रा, कहने साहब रविंद्रनाथ टैगोर की पोइट्री लेके आओ, रविंद्र संगीत लेके आओ इसमें। तो मैंने कहा यार मेरे को समझ ही नहीं है, तो ये फिर इनसे मिले अभी से, और आप शक्ल से भी रविंद्रनाथ टैगोर लगते हैं। तो अभी खड़े हो जरा, दिखाओ चेहरा, दिखाओ चेहरा, दिखाओ। अनेक जो हमने दूसरा गाना सुना मेरे कंपोजिशन बड़े अच्छी लगी हमको। मेरी आई थिंक आई गिव फुल क्रेडिट टू एक्सेप्ट द इमोशन, एक्सेप्ट व्हाट आई वांटेड टू ब्रिंग आउट इन दैट सीन, द चॉइस ऑफ द सॉन्ग, द क्रिएशन ऑफ द म्यूजिक। ऑफ कोर्स इट वाज एन इंटरएक्टिव प्रोसेस, ही केप्ट शोइंग मी, टेलिंग मी। तो एक जगह आके सो व्हाट वी हैव डन इन इन दिस सॉन्ग, देयर इज दैट बैराग और दैट whatever that is called, and there is that operatic strain, जैसे आपने ओपेरा में होता है वेस्टर्न म्यूजिक में, तो इन्होंने उसका मिक्स दिया है बहुत। इट इज़ अ वेरी यूनिक एक्सपेरिमेंटेशन विद बैराग एंड ऑपरेटिक स्ट्रेन। और जो दूसरा पहला गाना आपने सुना चलिया रे चलिया रे, तो वो गाने में आपने देखा इट्स अ मिक्स योनर ऑफ व्हाट यू कॉल ए जॉय फन सॉन्ग विद सारेगामा, आई मीन विद सरगम। तो ये एक आइडिया कहीं से आया था कि भी सरगम मिक्स करी जाए बीच में, एंड आई थिंक इट वर्क्ड। और तीसरा सॉन्ग इज इट वाज जस्ट मस्ती, यू नो, इट वाज नॉट क्रिएटेड विद एनी ग्रेट, यू नो, दैट वाज आल्सो वेरी नाइस सॉन्ग, थैंक यू। मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बहुत देर से सोच रहा था। अधिकतर ऐसा होता है कि जब नया प्रोड्यूसर डायरेक्टर आता है तो इन एक्टरों का कोऑपरेशन बहुत जरूरी होता है। जी सर, हमने इंडस्ट्री में तो सुनते हैं कि एक्टर लोग ऐसे होते हैं ऐसे होते हैं, आपको क्या महसूस हुआ? आई गॉट ओनली लव एंड रिस्पेक्ट फ्रॉम ईच वन ऑफ देम, लव रिस्पेक्ट सिंसियरिटी टाइमलीनेस। तारीफ करो। नो नन क्रिएटेड एनी इशू, एंड लेट मी टेल यू दीज आर मच वैल्यूएबल एक्टर्स एंड दे आर यूज्ड टू मच मोर लग्जरी, सो वेर एवर आई पुट देम, वॉट एवर आई ट्रीटेड देम विद दी फैसिलिटीज, दे वर हैप्पी। एंड मेरे साथ इनकी एक ऐसी वेवलेंथ मैच हो गई कि यार उन्होंने भी देखा कि यार दिस मैन इज डूइंग सो मच, सो लिटिल सैक्रिफाइसेस ऑन देयर पार्ट, लिटिल इनकन्वीनियंस, दे वर वेरी हैप्पीली गोइंग अलोंग विद मी। क्या बात है, थैंक यू। चलिए एक ग्रुप फोटो लेते हैं, एक बार जोरदार ताली में चाहिए सर, खड़े होकर एक ग्रुप फोटो लेते हैं, उसके बाद हमने पोस्टर है उसको रिवील करेंगे। आइए अंगद, आइए आइए। पवन जी थोड़ा सा हाथ, आइए आइए, सहयोग। बंगाली सेल बड़ा है, हैं खोल लो ना प्लीज यार, यू आर यू मस्ट हैव डन सो मेनी टाइम्स दिस। वाओ, गिव अ हैंड, जोरदार ताली होनी चाहिए। दिस इज द पोस्टर, क्या बात, बहुत खूब, थैंक यू गाइस, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। तुम घर ले जाओ, और तुम्हें एक फोटो तो पहले लगा रखा है, ये भी लगा, ये भी लगा। अच्छा ड्रिंक और खोल लेंगे, अभी बोलता हूं भाई। तो अबू भाई, पूनम जी, ये तो आग लगा दी आज तुमने। मैडम जी होल्ड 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 मैम, इधर मैम, हाँ आपको चोट लगी है मैम, को चोट लग गया, बड़ी लंबी कहानी। क्या बात है भाई, चलो अंदर favorite actor.
I think it's fabulous, you know. I think everybody should learn from this on every on a daily basis, you know. We are like, oh, let's do something. But I think it's fab, you know, that somebody's debuting, you know, Mr. Yogesh on 65. I think it's bravo and kudos to him. So. I can't hear you, sorry. Well, I'm looking forward to watch Winter Tale. So, yeah, that's something I'm looking forward to. Thank you. Huh? बड़ी लंबी कहानी नहीं नहीं बहुत ज़्यादा लंबी है मतलब 200 साल चली जाएंगे यहाँ पे खड़ी रहो तो बोलो हाँ हम सब बुढ़े हो जाएंगे यहाँ पे हाँ नहीं मुझे बोलना नहीं है सिंपल मैं अवॉइड कर रही थी समझो ना दिमाग वालों Yeah, you know, this is what I like. This is my signature. I would love to put it in the picture. I have a signature. पूनम जी सिग्नेचर पोज एक एक लास्ट एक सिग्नेचर पोज एक एक हो गया फुटे नहीं हुआ पूनम जी लास्ट सिग्नेचर पोज ये बड़ी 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 ये